कभी यह हकीकत मुंतज़र नज़र आ लिबास मजाज में कि हज़ार सजदे तड़प रहे हैं मेरी जबीन न्याज में। तरबाशनाए खरोश हो तू नवाह महरम गोश हो, वो सरूद क्या के छुपा हुआ हो सुकूत पर्दाए साज में। मैं सर्व सजदा हुआ कभी तो ज़मीं से आने लगी सदा, तेरा दिल तो है सनम आशना तुझे क्या मिलेगा नमाज में। अज़ीज़ान मन अस्सलामु अलैकुम। सुबह के इस खूबसूरत वक्त में ज़री यूनिवर्सिटी के इस खूबसूरत जगह से जो एक बाग है सरसब्ज़, पाकिस्तान के शायर मशरक़ मुसव्विर पाकिस्तान सबसे बड़े शायर हज़रत अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह के चंद अशआर आपकी गोश गुज़ार किए हैं। आपकी दुआओं का मुतमन्नी आपका दोस्त डॉक्टर एजाज। हमेशा खुश रहिए। अस्सलाम।